हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल टारगेट सक्सेस पर। आज मैं लेकर आया हूँ आपके लिए एक ऐसी वीडियो जो यूज होती है किसमें, कारपेंट्री। जैसे मैकेनिकल वर्क्स होते हैं, लकड़ी वुड के वर्क्स होते हैं उसमें। तो लिस्ट ऑफ कारपेंट्री टूल्स की आज वीडियो है। तो हम देखेंगे इस वीडियो में कि कारपेंट्री में कौन कौन से टूल यूज होते हैं और किसका क्या कार्य है। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। हमारी है लिस्ट ऑफ कारपेंट्री टूल्स। देखो यहाँ पे लिस्ट है हमारी हाउस होल्ड टूल्स। तो क्या है, पहला हमारा मैलेट। तो जो लकड़ी का जो हमारा हथौड़ा होता है उसको मैलेट बोलते हैं। ये स्टील वर्क में काम आता है। जैसे हमारी हैंड सा, इसे क्या है, हाथ से चलाने वाली सा है जिसको आरी बोलते हैं। इससे वुड काटने का काम किया जाता है। ये है हमारा सैंड पेपर। इससे क्या है, जो हमारे मेटल के ऊपर कुछ भी रफ वर्क रह जाता है उसको सफा किया जाता है। ये हमारी ड्रिल मशीन। ये इसका बिट है, ये चक है और ये पूरी ड्रिल। नेक्स्ट है हमारा ये हैमर। ये हमारा स्टील का होता है, इसको बोलते हैं क्लो, जिसमें लगा है ये। नीचे हमारा कोपिंग सा, इससे भी स्टील को काटने का काम किया जाता है। ये हमारा प्लंजर। ये हमारा स्क्रू ड्राइवर, जिसको नट बोल्ट टाइट करने में काम आता है। ये है हमारा ब्रेड डाउल, इसमें होल करने का काम आता है। ये हमारी फाइल। ये हमारा चीजल। ये हमारा रिंच। आप लोगों ने देखा होगा नट बोल्ट टाइट करने में रिंच यूज होता है। इसके बाद है ये बोल्ट है, नट बोल्ट हमारे। ये नेल्स हैं। ये स्क्रूज हैं हमारे। ये स्पीड लेवल देखा जाता है कि हमारा लेवल सेंटर में है, प्लेन है या नहीं है। ये हमारी लेडर है, सीढ़ी चढ़ने के लिए, ऊपर काम करने के लिए। ये स्टेप लेडर है हमारी, मतलब इस पे ऊपर बैठ के ऑन फ्लोर काम करने के लिए। ये हमारी टेप है, लेंथ मेजर करने के लिए। ये हमारी वाइस है, किसी भी हम ऑब्जेक्ट को इस पे रख कर टाइट कर सकते हैं और उस पर इजीली वर्क कर सकते हैं। ये हमारी हेक्सा है, जो पावर से भी चलती है, हाथ से भी चलती है। ये हमारा टूल बॉक्स है, इसके अंदर छोटे छोटे टूल होते हैं हमारे। ये होता है पॉकेट नाइफ, मतलब आप इस नाइफ को या चाकू इसको आप पॉकेट में भी रख सकते हैं। ये हमारी सीजर। ये हमारा स्प्लायर। ये हमारा मंकी रिंच। नेक्स्ट है हमारी टूल्स इक्विपमेंट्स। इसमें भी वही है, इसमें थोड़ा एडवांस है। देखिए नट बोल्ट को बड़ा करके दिखाया है इन्होंने, मैलेट को इस तरह से दिखाया है। ये हैमर है, नेल्स हैं, आपने देखा होगा पिन लगते हैं। ये स्क्रू ड्राइवर है, जो बोल्ट को कसने का काम आता है। ये हैंड सा, ये बैग सा है, जो बैग में काम करती है। ये कोपिंग सा है, आप लोगों ने देखी होगी। ये हैक्सा है। ये चैन सा है, देखो चैन चलती है इसमें। ये टूल बॉक्स है। ये टेप मेजर, प्लंजर, जिससे आप प्लेन करते हो, लेवल बनाते हो। ये रिंच है, ये एडजस्टेबल रिंच है, छोटा बड़ा कर सकते हैं आप। ये पाइप रिंच है, जिसकी सहायता से हम गोल स्टील के जो पाइप होते हैं, सर्कुलर पार्ट्स को खोलते हैं। अ पेयर ऑफ सीजर्स है हमारा। लाइम मेंस प्लायर्स है। निडल प्लायर्स है। डायगोनल प्लायर्स है। स्लिप जॉइंट प्लायर्स है। इसके बाद है काउल किंग गन है, देखो ये इलेक्ट्रिक ड्रिल है, जो बिजली से चलती है, होल करने वाले। ये कोर्कसा है। ये ब्रेस है। ये कोडलेस है। ये स्पीड लेवल है। तो ये हमारे क्या होते हैं टूल्स होते हैं। कुछ और है हमारे टूल्स, जैसे फ्लिप्स एंड स्ट्रेट स्क्रू ड्राइवर्स है हमारे। ये 16 आउंस फ्रेमिंग हैमर है। ये 22 आउंस फ्रेमिंग हैमर है। ये यूटिलिटी नाइफ, नेल सेट, एवल एंड निप्स, रिपिंग बार, कैट स्पा और स्लेज हैमर है। आगे मैंने कुछ फ़ोटो भी लगाए हैं जिससे काम करते दिखाया गया है, जिस पे देखिए ये ड्रिल कर रहा है ड्रिल मशीन की सहायता से किसी दीवार में या वुड में। नेक्स्ट है, ये देखिए मेजरमेंट हो रहा है वुड पे, ये कहाँ पे निशान लगाना है पेंसिल की सहायता से। ये हमारा मीटर है। नेक्स्ट, ये देखिए चीजल से हमारा वुड में होल कर रहा है, साइज बना रहा है।
ये देखिए हेक्सा की सहायता से ये वुड को काट रहा है, कटिंग कर रहा है मेजरमेंट करके कितनी चाहिए। तो दोस्तों वीडियो यहीं ख़त्म होता है हमारा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।